अब खबर सरवार से। उपखंड सरवार ग्रामीण अंचल क्षेत्र में प्री मानसून सक्रिय उपखंड क्षेत्र के गांव में हुई अच्छी बारिश। शनिवार की शाम व आज सुबह मेघ गर्जन के साथ काली घटाओं ने जमकर बरसाया पानी। बारिश के कारण गली मोहल्लों में भरा है पानी। बारिश अच्छी होने के साथ ही किसान वर्ग लोग अब रबी की फसल बुआई कर सकते हैं, साथ ही खाद बीज की तैयारी में जुट गए हैं। बारिश होने के साथ ही लोगों में तेज गर्मी व उमस से राहत मिली है।